हाय गाइस, आप देख रहे हैं हिम्मॉक टेक। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ पोर्टोनिक्स का की 2 कीबोर्ड का। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका जो पैकेजिंग है वो अमेज़न ने काफ़ी अच्छी तरीके से किया है। इसका पैकेजिंग मुझे काफ़ी अच्छा लगा, मतलब काफ़ी सेफ्टी है इसमें, मतलब कोई अंदर जो आपका जो प्रोडक्ट होगा वो टूटेगा नहीं। तो इसका पैकेजिंग में मैं आउट ऑफ 10 ही दूंगा। ये कीबोर्ड मैंने अमेज़न से ख़रीदा है, काफ़ी कम दाम में मुझे ये मिला। अगर आपको जानना है कि इस कीबोर्ड का प्राइस कितना है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। वीडियो के लास्ट में मैं इसका प्राइस बता दूंगा आपको। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड, और यहाँ से शायद, हाँ यहाँ से हम खोल लेते हैं इसे। अंदर एक पेपर वर्क है और अंदर कुछ नहीं शायद, हाँ एक पेपर दिया गया है जो काफ़ी पतला है, और इसके साथ और कुछ, हाँ अंदर एक माउस है, वो अभी निकल नहीं रहा है। यहाँ से मैं खोल लेता हूँ उसे। हाँ ये माउस है और साथ में बैटरी भी दिया गया है। तो ये पेपर शायद इसे ढकने के लिए दिया गया है, और ये यूज़र मैनुअल है की 2 कॉम्बो ऊपर लिखा है पोर्टोनिक्स। तो ये आप पढ़ सकते हैं इसे यूज़ करने से पहले। इसे हम साइड में रख देते हैं। तो ये कीबोर्ड काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है इसका, मतलब काफ़ी छोटा है। पीछे इसके 2 स्टैंड दिए गए हैं। 2 स्टैंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, मतलब हार्ड है। इसे आप इस तरह रख सकते हैं टेबल पर। और ये माउस है। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड। इसमें काफ़ी सारे फीचर्स दिए गए हैं। ये एक वायरलेस कीबोर्ड है, और इसके साथ जो माउस दिया गया है वो भी एक वायरलेस माउस है। यह काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन का है, और माउस के साथ 2 बैटरी भी दिए गए। एक आप कीबोर्ड में यूज़ कर सकते हैं और दूसरा माउस में, जो आपको ख़राब होने से लोकल मार्केट में मिल जाएगा। और कीबोर्ड में जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है। आप देख सकते हैं साइड से काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है टच करने से। और या नीचे से भी आप देख सकते हैं गुड क्वालिटी प्लास्टिक यूज़ किया है। पीछे में 2 स्टैंड दिया गया है, वो स्टैंड भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और माउस में जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है वो भी सेम प्लास्टिक है, काफ़ी हैंडी सा है। टच करने से आपको पता चल जाएगा कि इसका क्वालिटी किस तरह का है प्लास्टिक का। तो इतने कम दाम में अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक प्रोवाइड किया है उन्होंने। इस कीबोर्ड में जो की यूज़ किया गया है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक का यूज़ किया गया है, जो आप देख सकते हैं। टच करके आपको पता चल जाएगा। और इसका की काफ़ी बड़ा है, जो आप इजीली प्रेस कर सकते हैं। मतलब दूसरे जो कॉम्पैक्ट साइज़ का कीबोर्ड होता है उसमें जो की छोटा छोटा की यूज़ होता है उस तरह का नहीं, ये काफ़ी बड़ा की है। तो आपको प्रेस करके आपको पता चल जाएगा। और इसका जो रेड कलर का की काफ़ी अच्छा लग रहा है इसमें। और इसमें जो, मतलब आप इसे अगर यूज़ करते हैं तो आपका जो स्पीड है वो काफ़ी अच्छा होगा। मतलब
वायर वाला जो कीबोर्ड मिलता है उसमें जिस तरह का स्पीड होता है प्रेस करने से, उस तरह का स्पीड भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप इसे देख सकते हैं यहाँ पर प्रेस करके। कंपनी क्लेम करता है कि इस कीबोर्ड को आप मतलब 1 करोड़ टाइम्स की प्रेस कर सकते हैं। और इसके साथ जो माउस दिया गया है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ा नहीं है, छोटा सा ही है और आप इसे इजीली प्रेस कर सकते हैं, कोई साउंड नहीं होगा। ये साइलेंट माउस है और बीच में जो रेड कलर का दिया गया है पोर्शन वो भी क्लिकी है, मतलब आप इसे क्लिक कर सकते हैं, स्क्रॉल भी कर सकते हैं। माउस में 2.4 गीगाहर्ट्ज का वायरलेस रिसीवर यूज़ किया गया है और कंपनी ये भी क्लेम करता है कि इस माउस को आप 30 लाख टाइम क्लिक कर सकते हैं। मैंने जब ये कीबोर्ड ख़रीदा अमेज़न से तो इसका प्राइस 999 रुपीज़ था। अभी शायद इसका प्राइस 1500 रुपीज़ होगा। तो आप इसे अमेज़न से खरीद सकते हैं या फ्लिपकार्ट से भी खरीद सकते हैं। अमेज़न में शायद फ्लिपकार्ट से कम प्राइस है इसका, तो आप अमेज़न से खरीद सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।